गांव में नवरात्रि आगमन की तैयारियां जोरों पर थीं। लोग तैयारी में लगे थे। सभी ग्रामवासी मूर्ति के लिए मिट्टी लेने पुरानी नदी में पहुंचे, लेकिन बहुत दिनों से बारिश ने आने से मिट्टी सूख गई। मूर्तिकार ने भी उस सख्त मिट्टी से मूर्ति बनाने से मना कर दिया। ऐसा लगने लगा इस बार नवरात्रि बिना दुर्गा माँ की मूर्ति के मनानी पड़ेगी। तभी एक शेरा लकड़ियों से कुछ बनाने लग जाता है। वह लकड़ियों से के बाज पक्षी बनाता है और उस पर बैठकर आसमान की ओर उड़ता है और इंद्रदेव से पूछता है, आप बारिश क्यों नहीं कर रहे? तभी इंद्रदेव ने बोला, मुझे माँ दुर्गा का आदेश नहीं है। इतना सुनकर शेरा बाज पर बैठकर ब्रह्मांड से होता हुआ माँ दुर्गा के पास पहुँचा और बोला, हे माँ, आप बारिश क्यों नहीं होने दे रहे? तभी माँ दुर्गा गुस्से से बोली कि लोग मेरी वीडियो तो देख लेते हैं, पर लाइक और सब्सक्राइब कोई नहीं करता। इतना सुनकर शेरा बोला, माँ, अब से लोग लाइक सब्सक्राइब भी करेंगे और माँ से प्यार करते हैं तो कमेंट में जय माँ भी लिखेंगे। इतने में इंद्रदेव जोरों से बारिश करने लगे, लोग नाचने लगे और मूर्तिकार भी मूर्ति बनाने लगा और लोग बड़े धूमधाम से नवरात्रि मानने